हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Realme C35 फ़ोन में आप लोग साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Realme C35 फ़ोन है, उसमें जो है आप लोगों के फ़ोन में कॉल आ रहा है लेकिन यहाँ पर कॉल का साउंड नहीं आ रहा है। उसके बाद नोटिफिकेशन आ रहा है ऊपर से, लेकिन यहाँ पर साउंड देखने को नहीं मिल रहा है। उसके बाद आप लोग वीडियोस देख रहे हो यूट्यूब में या आपके गैलरी में वीडियोस देख रहे हो, तब भी जो है आप लोगों के फ़ोन में कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। तो अगर आपके फ़ोन में भी कुछ इस तरीके का साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए, और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले जो है आप लोगों को यहाँ पर सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड का। तो यह अगर आप लोगों को यहाँ पर नहीं मिलता है तो नीचे मिल जाएगा, अगर नीचे भी नहीं मिलता है तो आप लोग यहाँ पर सर्च कर सकते हो। तो साउंड के ऑप्शन मिलने पर आप लोगों को उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर 4 वॉल्यूम एडजस्ट करने के लिए यहाँ पर बटन्स मिल जाते हैं आप लोगों को। अगर आपके फ़ोन में जो है ये बटन जो एकदम कम में है, मतलब आपका जो वॉल्यूम है एकदम लो पे सेट है, तब भी जो है आप लोगों के फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर से सभी को आप लोगों को फुल कर देना है। तो देख सकते हैं मैंने जैसे करके फुल किया है, आप लोगों को भी वैसे फुल कर देना है। फुल करते ही आपका जो साउंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को थोड़ा सा नीचे और एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डू नॉट डिस्टर्ब का, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। अगर आपके फ़ोन में जो है ये डू नॉट डिस्टर्ब मोड जो है वो ऑन है, तब भी जो है आप लोगों के फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। आपके फ़ोन में कॉल का, नोटिफिकेशन का, अलार्म एंड अदर इंटरप्शन कुछ भी यहाँ पर सुनने को नहीं मिलेगा। तो देख सकते हैं अगर डू नॉट डिस्टर्ब मोड ऑन होगा तो यहाँ पर एक लोगो देखने को मिलेगा। देख सकते हो यहाँ पर ये मून का एक लोगो यहाँ पर आ जाएगा आपके फ़ोन के ऊपर में। तो इसको ऑफ़ कर दीजिए। यहाँ पर से ऑफ़ करते ही आपका जो साउंड प्रॉब्लम है वो ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को थोड़ा नीचे और एक ऑप्शन मिलेगा फ़ोन रिंगटोन सिम 1 और सिम 2। तो यहाँ पर आप लोग रिंगटोन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर सबसे ऊपर देख सकते हैं नन का ऑप्शन है। अगर आपके फ़ोन में जो है ये रिंगटोन जो है नन के ऑप्शन में सेट है, तब भी जो आप लोगों को साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, आपका रिंगटोन जो है वो नहीं बजेगा। तो यहाँ पर से किसी भी एक रिंगटोन को सिलेक्ट करके ओके पे क्लिक कर दीजिए। आपका जो रिंगटोन है वो बजने लगेगा और आपका साउंड प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। सेम यही तरीका का सिम 2 पे भी कर लीजिए और यहाँ पर नोटिफिकेशन साउंड में भी ऐसा ही तरीका आप लोग कर लीजिए। अगर नन पे सेट है वो, तो आप लोगों को किसी भी रिंगटोन या नोटिफिकेशन टोन को क्लिक करना है और उस पर इसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे देख सकते हैं कुछ ये सब ऑप्शन है। यहाँ पर से जो है आप लोग स्क्रीन लॉकिंग साउंड या चार्जिंग साउंड, टच साउंड, ये सब इसको यहाँ पर से ऑन ऑफ कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन में भी ये सब साउंड नहीं आ रहा है तो यहाँ पर से इसको ऑन कर दीजिए, अगर ऑफ़ करना है तो ऑफ़ कर सकते हो। तो यहीं पर जो है कुछ ऐसा ही सेटिंग्स आप लोगों को मिलेगा गाइस। तो यहाँ पर से इन सब को ज़रूर से कर लीजिए। करते ही आपका जो साउंड प्रॉब्लम है वो ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा है गाइस, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को और एक सॉल्यूशन बता देता हूँ। उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एक्सेसिबिलिटी का, देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन। तो इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को फिर से नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है और नीचे एक ऑप्शन मिलेगा गाइस मोनो ऑडियो का। आप लोग नीचे जाते रहिए और देख सकते हैं ये रहा मोनो ऑडियो और ऑडियो बैलेंस। तो ये दोनों सेटिंग्स आप लोगों को करने हैं। अगर आपके फ़ोन में जो है ये मोनो ऑडियो ऑन है, तब भी जो है आप लोगों के फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल जाएगा। ये मोनो ऑडियो ऑन होने से आपका जो साउंड है कुछ अलग तरीके का आएगा, तो आप लोगों को जो है वो साउंड प्रॉब्लम लगेगा। ठीक है गाइस, तो इसको यहाँ पर से चेक कर लीजिए। अगर आपके फ़ोन में ये मोनो ऑडियो ऑन है तो इसको यहाँ पर से ऑफ़ कर दीजिए। ऑफ़ करते ही आपका जो साउंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एक ऑडियो बैलेंस का ऑप्शन है। तो ये देख सकते हैं मेरे फ़ोन में बीच में सेट था। अगर हम इसको राइट में सेट करेंगे या राइट में सेट है आपके फ़ोन में, तब भी जो है आप लोगों के फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। साउंड जो है सिर्फ राइट साइड से आएगा, इसलिए साउंड कम ही हो जाएगा और कुछ अलग तरीके का आएगा। अगर यही चीज़ अगर हम सीधा लेफ़्ट में सेट करेंगे या पहले से ही सेट है लेफ़्ट में, तब भी आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। साउंड सिर्फ लेफ़्ट साइड से आएगा और साउंड बहुत कम हो जाएगा और कुछ अलग तरीके का साउंड आएगा। तो यहाँ पर से इसको एकदम बीच में सेट करना है। देख सकते बीच में एक लाइन दिया गया है,
तो इसको यहाँ पर से इसमें सेट कर दीजिए। सेट करते ही दोनों स्पीकर आराम से काम कर पाएंगे और आपका जो साउंड प्रॉब्लम है वो ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसे करके जो आप लोग अपने Realme C35 फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।